नमस्कार, मैजिक रसोई में आपका स्वागत है। आज हम ब्रेड पिंगविल सैंडविच बनाएंगे जो बहुत बढ़िया और टेस्टी बनते हैं और इनको बनाना बहुत आसान है। बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। आप इसको कभी भी बनाकर खा सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बच्चे भी बहुत ज़्यादा इसको पसंद करते हैं। आप इसकी तैयारी शाम को ही करके रख सकते हैं और सुबह इनको काटकर हल्का सा इनको रोस्ट करके सर्व कर सकते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर जो आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करना मत भूलिए। चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं ब्रेड के पिंगविल सैंडविच। इनको बनाने के लिए हमने इस तरीके की सैंडविच ब्रेड ली है। साथ ही हमारे पास ये 5-6 उबले हुए आलू है। इनको हमने अच्छे तरीके से मैश करके ले लिया है। सबसे पहले हम इनके लिए स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। गैस को ऑन करके हमने एक पैन रख दिया है। उसमें हम 2 चम्मच के करीब ऑयल डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा को हल्का सा पकने देंगे। अदरक डालकर इसको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। हमारा जो अदरक है हल्का सा पक चुका है। इसके अंदर हम हरी मिर्ची डाल देंगे। 1/4 चम्मच हम इसमें हल्दी डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे और साथ ही हम इसमें आलू डालकर अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। 1 मिनट के लिए हम आलूओं को अच्छे तरीके से भून लेंगे। हमने आलूओं को अच्छे तरीके से सारे मसालों में मिक्स कर लिया है। हमारे आलू में अच्छे तरीके से मसाले सारे मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर आधी चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे जिससे इसका टेस्ट और भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। हमारी स्टफिंग बढ़िया सी चटपटी सी तैयार हो चुकी है। गैस को बंद कर देंगे और जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है उतनी देर में हम ब्रेड को काट कर तैयार कर लेते हैं। हमने सभी ब्रेड को कॉर्नर को हटा लेना है। इस तरीके से एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे, इसके हम सभी कॉर्नर को हटा लेंगे। इस तरीके से हमने ब्रेड के कॉर्नर को हटा लिया है। जो हमारी जो कॉर्नर वाली ब्रेड बच गई है इससे हम कभी भी ब्रेड क्रम्ब बनाकर इसको यूज़ कर सकते हैं। इनको हम फेंकेंगे नहीं। इसी तरीके से हम सभी ब्रेड के कॉर्नर को काट कर तैयार कर लेंगे। देखिए हमने सभी ब्रेड को काट कर तैयार कर लिया है। अब हम ब्रेड को बेल कर तैयार करेंगे। हमने इस तरीके से बेलन की मदद से सभी ब्रेड को बेल लेना है। बढ़िया से हम चारों ओर से अच्छे तरीके से बेल कर तैयार करेंगे। इस तरीके से हमने एक ब्रेड को बेल लिया है। इसी तरीके से हम सभी ब्रेड को बेल कर तैयार कर लेंगे। हमारी सभी ब्रेड बेल कर तैयार हो चुकी है। अब हम ब्रेड के अंदर स्टफिंग डालेंगे। हमने इस तरीके का एल्युमिनियम पेपर ले लिया है। इसके ऊपर हम एक स्लाइस ब्रेड का रखेंगे। इसके ऊपर हम केचप को स्प्रेड कर रहे हैं। आप चाहे तो आप इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस भी अप्लाई कर सकते हैं। हमने पूरे स्लाइस पे अच्छे तरीके से केचप को स्प्रेड कर दिया है। इसके ऊपर हम एक और स्लाइस रखेंगे। उसके ऊपर हम आलू की स्टफिंग डालकर अच्छे तरीके से इसको भी हम स्प्रेड कर देंगे। देखिए हमने आलू को भी अच्छे तरीके से पूरी ब्रेड पे लगा लिया है। इसके ऊपर हम एक और स्लाइस रखेंगे। इसके ऊपर हम ग्रीन वाली चटनी लगाएंगे। इस पे भी हमने अच्छे तरीके से ग्रीन वाली चटनी फैला ली है बढ़िया से। अब हम इससे फोल्ड की मदद से अच्छे तरीके से इसका रैप कर लेंगे। इस तरीके से पेपर की मदद से इसको हल्का सा दबाते जाएंगे और आगे को प्रेस करेंगे। फिर फोल्ड को पीछे हटाएंगे, फिर इसको रैप करेंगे। इसी तरीके से हम ब्रेड को अच्छे तरीके से रैप कर लेंगे और इसी रैपर पेपर में हम इसको बढ़िया से रैप करके रख लेंगे। इस तरीके से हम किनारों को भी हम अच्छे तरीके से मोड़कर बढ़िया से रैप करेंगे ताकि हमारे जो है ब्रेड अच्छे तरीके से सेट हो जाएं।
अब हम दूसरा सैंडविच भी तैयार कर लेंगे। रैपिंग पेपर के ऊपर हम एक ब्रेड का स्लाइस रखेंगे, उसके ऊपर हम केचप लगाएंगे, दूसरा स्लाइस रखेंगे और उसके ऊपर हम चीज़ स्लाइस रख देंगे। अब हम चीज़ स्लाइस का एक रोल बनाएंगे और इसके ऊपर हम फिर से एक ब्रेड का स्लाइस रखेंगे, उसके ऊपर हम ग्रीन चटनी लगा देंगे। फिर से हम सेम प्रोसेसर में इसको हम रोल कर लेंगे। इसको इस तरीके से हम हाथों की मदद से रैपर को पीछे हटाते जाएंगे और इसको रोल करते जाएंगे। हमारा चीज़ वाला रोल सैंडविच भी तैयार हो चुका है। इसको भी हम दोनों ओर से अच्छे तरीके से मोड़कर बढ़िया से रैप कर लेंगे ताकि हमारे जो बढ़िया से सेट हो जाएं। हम सभी रोल को इसी तरीके से रैप कर रख लेंगे और इसको लगभग 15-20 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। रोल को रखे हुए 20 मिनट हो चुके हैं, हमारे ये अच्छे तरीके से सेट हो चुके हैं। हम इनको अब खोल लेंगे। हमने इनको खोल लिया है, बढ़िया से सेट हो चुके हैं। अब हम चाकू की मदद से इनको 1 इंच के ब्याज में काट लेंगे। हमने सभी रोल्स को इस तरीके से काट कर तैयार कर लिया। देखिए कितने बढ़िया से सेट होकर हमारे पिंक व्हील्स रोल बन चुके हैं। अब हम इनको रोस्ट करेंगे। आप चाहे तो बेक भी कर सकते हैं इसको। हम इनको तवे पे ही रोस्ट करेंगे। गैस को ऑन करके हमने एक तवा रख दिया है, उसके ऊपर हमने 2 चम्मच के करीब ऑयल डालकर अच्छे तरीके से तवा को ग्रीस कर लिया है। इसके ऊपर हम एक एक करके सभी पिंक व्हील्स रोल रख देंगे। गैस को हम मीडियम हाई पे ही रखेंगे। मीडियम आंच पर हम इसको सेकेंगे ताकि हमारे बढ़िया से क्रिस्पी से ये पिंक व्हील्स बन जाएं। हमारे इन रोल को रखे हुए 3 मिनट हो चुके हैं। नीचे से हमारे रोल अच्छे से सिक चुके हैं। हम इनको पलट लेंगे। व्हील्स का बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है, बहुत क्रिस्पी हो चुके हैं। दूसरी ओर से भी हम 3-4 मिनट ऐसे ही इसको सेक कर तैयार कर लेंगे। हमारे ये बहुत बढ़िया से दोनों ओर से सिक चुके हैं। हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही बढ़िया से बन चुके हैं। हमने सभी को प्लेट में निकाल लिया है। आप इसको गर्मा गर्म किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। अगर जो आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं अपनी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।